जय श्री राधे श्याम। अगर किसी को ज़्यादा खांसी है, मुलेठी ले 5 ग्राम, सौंठ ले 2 ग्राम, काली मिर्च ले 100 ग्राम, 1 लौंग ले और उसको 1 गिलास पानी डाल के काढ़ा बनाए। जब 1 कप रह जाए तो सोते वक्त वो 1 कप पी के सोए। उसके बाद आपको पानी नहीं पीना और आप स्वस्थ हो जाएंगे। खांसी रुक जाएगी। सूखी खांसी आना, बार बार आना दिक्कत हो रही है तो आप ये दवा ज़रूर लें, जिससे आप स्वस्थ रहें और मस्त रहें। जय जय श्री राधे श्याम।